हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ए3 ऑटो कार। आज हम रिव्यू कर रहे हैं स्कोडा स्लाविया के सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट स्पोर्ट लाइन का। इस कार की प्राइस स्टार्ट होती है 10 लाख रुपए से और टॉप मॉडल की कीमत जाती है 18 लाख रुपए तक। ये आप देख सकते हैं आपके सामने स्पोर्ट लाइन वेरिएंट, जिसकी ऑन रोड प्राइस सिक्कर में हमें पड़ती है 16,60,000 रुपये। ये आप देख सकते हैं कार की फ्रंट प्रोफाइल, एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प, एलईडी डीआरएल, हेलोजन में इंडिकेटर, नीचे फॉग लैम्प, और ये आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक ग्रिल मिलती है हमें। स्कोडा का लोगो कंप्लीट टॉप मॉडल की तरह ही दिखता है बाहर से, कोई भी फ़र्क नहीं लगेगा आपको टॉप मॉडल और स्पोर्ट लाइन वेरिएंट में। 180 का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है हमें, बहुत ही अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है सीडान के हिसाब से। और ये आप देख सकते हैं 16 इंच के अलॉय व्हील ब्लैक कलर में, 205/55 सेक्शन का टायर मिलता है। ये आप देख सकते हैं स्कोडा की बैजिंग, ORVM टर्न इंडिकेटर के साथ, ऑटो फोल्ड के साथ ORVM आता है। ये आप देख सकते हैं को ड्राइवर साइड डोर हैंडल रिक्वेस्ट सेंसर के साथ। अब आप देख सकते हैं कार का रियर प्रोफाइल, एकदम प्रीमियम लुक मिलता है हमें कार में। देख सकते हैं आप रियर में कंप्लीट एलईडी टेल लैम्प्स, हेलोजन में इंडिकेटर मिलते हैं। स्लाविया की बैजिंग ब्लैक कलर में, स्कोडा की बैजिंग ब्लैक कलर में, नीचे रिवर्स कैमरा लाइट्स के साथ। TSI की बैजिंग, रियर में आपको मिल जाते हैं 4 पार्किंग सेंसर। ऊपर आप देख सकते हैं हाई माउंट स्टॉप लैम्प, डिफोगर, शार्क फिन एंटीना, शानदार लुक। बात करें कार के सेफ्टी फीचर्स की तो हमें इसमें मिल जाते हैं 6 एयरबैग, ABS, EBD, TPMS, ESC, रियर कैमरा विथ गाइडलाइंस, फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक मिलेंगे हमें। और ये आप चेक कर सकते हैं कार की लॉक अनलॉक, टेल गेट रिलीज, फ्लिप की मिलेगी हमें, कीलेस एंट्री मिलती है कार में। अब अपन चेक करेंगे कार का फ्रंट डोर। फ्रंट में मिल जाएगा रिक्वेस्ट सेंसर, क्रोम का यूज़। और ये आप देख सकते हैं फ्रंट डोर सॉफ्ट टच फिनिश मिल जाएगी फैब्रिक में। पावर विंडो कंट्रोल्स, ORVM कंट्रोल्स, हैंडल, डोर हैंडल डिज़ाइन पियानो ब्लैक फिनिश, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, बोतल रखने का स्पेस। और ये आप चेक कर सकते हैं डैशबोर्ड का व्यू, फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री मिलती है, मैनुअल हाइट एडजस्टमेंट। ये आप देख सकते हैं इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, लाइट को कंट्रोल करने के लिए बटन। ये आप देख सकते हैं डैशबोर्ड का व्यू, स्कोडा स्लाविया 2026 का। लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील मिलेगा हमें कंप्लीट। ये आप देख सकते हैं स्कोडा का लोगो। इस साइड हमें मिल जाएगा टच स्क्रीन के कंट्रोल्स, इस साइड हमें मिल जाएंगे मीटर के कंट्रोल्स। ये आप देख सकते हैं वाइपर की प्लेसमेंट। ये आप देख सकते हैं इंडिकेटर और क्रूज कंट्रोल के बटन्स। यह है एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, बीच में MID मिल जाएगी डिजिटल, जिससे अपन कंट्रोल कर सकेंगे। TPMS देख सकेंगे, व्हीकल स्टेटस, ड्राइविंग डाटा, रेंज, फ्यूल इकोनॉमिक, ये सारी चीज़ें चेक कर पाएंगे अपन मीटर से। ओल्ड स्कूल टाइप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। और ये आप देख सकते हैं 10.1 इंच की टच स्क्रीन, जो सपोर्ट करेगी वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो एंड एप्पल कारप्ले को। लैग नहीं मिलता बिल्कुल भी स्क्रीन में। इस कार में हमें मिलेंगे 8 स्पीकर। अगर आपको साउंड टेस्ट सुनना हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पेज पे सुन सकते हैं। व्हीकल इंफॉर्मेशन, AC कंट्रोल्स कर सकेंगे आप इंफोटेनमेंट स्क्रीन से। ये आप चेक कर सकते हैं सेटिंग्स, एम्बियंट लाइट भी मिलेगी हमें कार में, दिन में दिखाई नहीं दे रही है। ये आप देख सकते हैं ब्राइटनेस कंट्रोल। नीचे आप देख सकते हैं AC वेंट्स डिज़ाइन, हैजार्ड लाइट का स्विच, फुली क्लाइमेट कंट्रोल, ऑटोमेटिक AC मिलती है हमें कार में। टच सेंसिटिव बटन्स मिलेंगे,
फैन स्पीड, टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। और ये आप देख सकते हैं स्पेस फ़ोन रखने के लिए। नीचे 2 टाइप सी चार्जिंग पोर्ट। और ये आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, 6 स्पीड। यहाँ हम देख सकते हैं कार को लॉक करने का बटन, आइडल स्टार्ट स्टॉप। 12V का सॉकेट मिल जाएगा हमें, देख सकते हैं आप। मैनुअल हैंड ब्रेक, आर्मरेस्ट, इतना स्पेस मिलेगा। स्लाइडिंग आर्मरेस्ट मिल जाएगा फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ। ये आप देख सकते हैं ग्लव बॉक्स, कूल्ड ग्लव बॉक्स मिलेगा। पियानो ब्लैक फिनिश, ऊपर वाइट कलर में फिनिश, हार्ड टच मिलेगा। इंटीरियर ये आप देख सकते हैं बेजल SIRVM कंप्लीट। ऊपर वाइट LED रीडिंग लाइट्स। ये आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिक सनरूफ का कंट्रोल, सिंगल पैन सनरूफ मिलेगी हमें। सनवाइज़र टिकट होल्डर के साथ। ये आप देख सकते हैं ग्रैब हैंडल, को ड्राइवर साइड सनवाइज़र मिरर के साथ। और अगर आपको अभी तक वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा एम है 5000 सब्सक्राइबर का, जल्दी से जल्दी 5000 सब्सक्राइबर कराएं और वीडियो को लाइक करें। ये आप चेक कर सकते हैं 45 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी। रियर डोर, ये आप देख सकते हैं कार का रियर डोर, UV कट ग्लासेस मिलेंगे। डोर पे सॉफ्ट टच फिनिश फैब्रिक में, पावर विंडो कंट्रोल, पर डोर हैंडल डिज़ाइन ट्विटर। नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, बोतल रखने का स्पेस। ये आप देख सकते हैं ऑल ब्लैक फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री। 3 एडजस्टेबल हेडरेस्ट, सेंटर में आर्मरेस्ट, 2 कप होल्डर के साथ। अभी दिखा नहीं सकता क्योंकि पन्नी लगी है कार पे। ये आप देख सकते हैं रियर सीट स्पेस स्कोडा स्लाविया का। लेग रूम बहुत ज़्यादा मिलता है। और ये आप देख सकते हैं थाई सपोर्ट, 2 AC वेंट्स, 2 टाइप सी चार्जिंग पोर्ट। ऊपर आप देख सकते हैं वाइट LED रीडिंग लाइट्स, ग्रैब हैंडल। रियर से एकदम कंफर्टेबल है कार। ये आप देख सकते हैं डैशबोर्ड का व्यू, ऊपर इलेक्ट्रिक सनरूफ। अब अपन चेक करेंगे कार का बूट स्पेस। बटन प्रेस करते ही खुल जाएगा बूट। ये आप देख सकते हैं 521 लीटर का मैसिव बूट स्पेस मिलता है हमें कार में। 60-40 स्प्लिट सीट्स भी मिल जाती है। ऊपर येलो लाइट्स, आराम से रख पाएंगे अपन पूरा सामान, ज़्यादा लोडिंग लिप में नहीं मिल। अब बात करेंगे कार के इंजन की। 2 इंजन ऑप्शन मिल जाते हैं हमें स्लाविया में, 1.5 एंड 1 लीटर। ये आपके सामने 1 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 114 bhp की पावर और 178 न्यूटन मीटर का टॉर्क। एवरेज हमें मिल जाएगा 18 से लेके 20 तक का। 6 स्पीड टॉप कन्वर्टर के साथ आती है कार। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।